السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه، فسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. حضرات، ابھی میں نے ایک آیت جو تلاوت کی ہے، اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کر اس بات کا حکم دیا ہے کہ پیغمبر، سورج کے نکلنے سے پہلے اور سورج کے ڈوبنے سے پہلے آپ اللہ کی تسبیح اور اس کی حمد بیان کیجیے. اس آیت کی روشنی میں ہم نے گزشتہ ایک رات میں تسبیح اور حمد باری تعالیٰ کی فضیلت پر آپ کے سامنے گفتگو کی تھی. آج مجھے اس آیت کی روشنی میں آپ کے سامنے بات بتانی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے خاص یہ جو ان دو اوقات کا ذکر کیا ہے، سورج کے نکلنے سے پہلے اور سورج کے ڈوبنے سے پہلے اللہ کی پاکی بیان کیجئے اور اللہ کی تعریف کیجئے، اس سے ایک بات سمجھ میں آتی ہے، اور وہ بات یہ ہے کہ یہ دو اوقات اللہ تعالیٰ کے ذکر کے خاص اوقات ہیں. ان دو اوقات میں اللہ تعالیٰ کا خاص ذکر ہونا چاہیے، سورج نکلنے سے پہلے اور سورج ڈوبنے سے پہلے. حالانکہ دیکھو، ذکر ایک ایسا عمل ہے، ذکر ایک ایسی عبادت ہے جس کے لیے کوئی وقت نہیں، کوئی ٹائم نہیں، ہر وقت اللہ کا ذکر انسان کرے. لیکن بعض اوقات ہوتے ہیں جو اوقات فضیلت ہوتے ہیں، اور ان اوقات کی فضیلت کی وجہ سے ان مخصوص اوقات میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرنا بہت ہی زیادہ باعث فضیلت ہوتا ہے. جیسے تہجد کا وقت، یہ بھی ذکر کا افضل ترین وقت ہے. تو سورج نکلنے سے پہلے اور سورج ڈوبنے سے پہلے آپ کو حکم دیا گیا کہ آپ اللہ تعالیٰ کی تسبیح اور حمد کیجیے. چنانچہ ہم دیکھتے ہیں اس حکم الہی کی تعمیل میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صبح اور شام روزینہ کچھ اذکار کی پابندی کرتے تھے. اسی حکم الہی کی تعمیل میں صبح فجر کی نماز پڑھنے کے بعد سورج نکلنے تک اور شام کو عصر سے پہلے، دعاؤں کی کوئی بھی کتاب لے لو آپ، اس میں آپ کو رہے گا صبح شام کے اذکار. اس سے یہی اذکار مراد ہیں جو فسبح بحمد رب قبل طلوع الشمس وقبل الغروب کے حکم الہی کی تعمیل کرتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے. عام طور پہ لوگ جو شام کے اذکار ہیں مغرب بعد پڑھتے ہیں، مغرب سے پہلے پڑھنا چاہیے. ہاں اگر کسی مصروفیت کے سبب، کسی کام کے سبب مغرب سے پہلے پڑھ نہیں سکے تو پھر مغرب بعد پڑھنا چاہیے، کوئی بات نہیں. لیکن جو افضل وقت ہے، مستحب وقت ہے، وہ مغرب سے پہلے ہے. یہ اذکار جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے صبح اور شام، بہت ان کے اندر خیر ہے، بہت ان کے اندر برکت ہے، بہت بڑی حفاظت ہے. اگر آپ ترجمے سے پڑھیں گے نا یہ اذکار، آپ دیکھیں گے دنیا اور آخرت کا ہر خیر اور دنیا اور آخرت کی ہر بھلائی ان اذکار میں پائی جاتی ہے. سو سو مرتبے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، سو مرتبے صبح کو اور سو مرتبے شام کو، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ و بحمدہ پڑھا کرتے تھے. میں اللہ کی پاکی بیان کرتا ہوں اس کی تعریف کے ساتھ، یہ پڑھا کرتے تھے. اور آپ فرماتے تھے من قال سبحان اللہ و بحمدہ غرست له نخلۃ فی الجنہ،
जो एक मर्तबे सुभानअल्लाह व बिहम्दिही कहे उसके बदले जन्नत में उसके लिए एक दरख्त लगा दिया जाएगा। तो 100-100 मर्तबे अगर हम सुबह शाम पढ़ेंगे, 200 दरख्त। मेराज की रात प्यारे नबी की मुलाकात हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से हुई। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने प्यारे नबी को एक मैसेज दिया, प्यारे नबी से एक बात कही और प्यारे नबी के हवाले से हम सब तक एक पैगाम पहुंचाया। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा कि प्यारे नबी से, या मोहम्मद अखबिर उम्मतक अन्नल जन्नत कियान, अपनी उम्मत को बता दीजिए कि जन्नत एक खुला मैदान है, चटियल मैदान है, वन गिरासहा, और ये मैदान एक मोमिन के हक में कैसे आबाद होगा? का सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह से आबाद होगा, तस्बीह और हमदो सना के कलिमात से आबाद होगा। जो मोमिन जितना ज्यादा सुभान अल्लाह और अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ेगा, सुभान अल्लाह यो भी हमद ही पढ़ेगा, ये जन्नत उसके हक में उसी कदर आबाद होगी, जन्नत में उसके हक में उसी कदर खजूर के दरख्त लगाए जाएंगे। इसी तरह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह और शाम के इन औकात में 3-3 दफे बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यदुर्रु मा इस्मिही शैउन फिल अर्दि वला फिस समा व हुवस समीउल अलीम, ये 3-3 मर्तबा पढ़ा करते थे आप कि उस अल्लाह के नाम से मैं सुबह करता हूं और उस अल्लाह के नाम से मैं शाम करता हूं जिसका नाम लेने के बाद जमीन और आसमान की कोई चीज नुकसान नहीं पहुंचा सकती। वो बहुत दुआओं का सुनने वाला, वह बहुत नियतों का जानने वाला है, सब कुछ जानने वाला है। 3 मर्तबे पढ़ते थे। देखो एक तारीखी रिवायत है, हदीस की किताबों में तो नहीं है ये, लेकिन हिस्ट्री और तारीख की किताबों में अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह अन्हु को उन्हीं के एक हम असर गैर मुस्लिम हुक्मरान ने एक तोहफा भेजा। तोहफा क्या है? जहर, बहुत ही खतरनाक जहर। उसने उस जहर की तौसीफ में बहुत सारी बातें कहला भेजी कि आपको मैं जो तोहफा दे रहा हूं ये बड़ा खतरनाक जहर है, तलवार पे वो जहर लगा दिया जाए और किसी को छू ले तलवार तड़प तड़प कर मर जाएगा। बहुत कुछ ऐसा है, ये इतना खतरनाक है, उतना खतरनाक है। रिवायत कहती है अमीरुल मोमिनीन उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह अन्हु ने बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुर्रु मा इस्मिही शैउन फिल अर्दि वला फिस समा व हुवस समीउल अलीम ये दुआ पढ़ी और लोगों के सामने वो जहर पी लिया। कहा कि अल्लाह की जात और अल्लाह की कुदरत पर ईमान लाकर तुम जो इससे इतना डरा रहे हो, या ऐसा है, ये वैसा है, ये फला है, अल्लाह रब्बुल आलमीन अगर ना चाहे तो कुछ ना होगा। उस अल्लाह का नाम लेकर मैं पीता हूं जिसका नाम लेने के बाद जमीन और आसमान की कोई चीज नुकसान नहीं पहुंचा सकती। 3 दफे सुबह, 3 दफे शाम ये पढ़ते थे। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह शाम 3-3 मर्तबे औज़ु बिकलिमातिल्लाहि तम्माति मिन शर्रि मा खलक ये भी पढ़ते थे, जिसका मतलब है कि मैं अल्लाह ताला के मुकम्मल कलिमात की पनाह में आता हूं उसकी मखलूकात के शर से। देखो हर मखलूक के अंदर शर है, खैर भी है शर भी है, हर मखलूक के अंदर। हाँ, जानवर का शर है, जानवर लात मरता उसका शर है, कोई सींग मारता है उसका शर है, सांप और बिच्छू डसता है उसका शर है, हर मखलूक के अंदर शर होता है। जब आप कहते हैं औज़ु बिकलिमातिल्लाहि तम्माति मिन शर्रि मा खलक के अल्लाह ताला की मुकम्मल कलिमात की पनाह में आता हूं उसकी मखलूकात के शर से, ये दुआ क्या पढ़ेंगे आप? मखलूकात के शर से पूरी तरह अल्लाह की हिफाजत में आ जाएंगे। अल्लामा क़ुरतुबी लिखते हैं, जो बहुत बड़े मुफस्सिर हैं, कुरान तफसीर की किताब है उनकी अलजामे लि अहकामिल कुरान, अल्लामा क़ुरतुबी लिखते हैं कि मैं इस जिक्र की पाबंदी करता था औज़ु बिकलिमातिल्लाहि तम्माति मिन शर्रि मा खलक की, एक रात छूट गया मुझसे, एक रात औज़ु बिकलिमातिल्लाहि तम्माति मिन शर्रि मा खलक ये पढ़ना भूल गया,
तो अल्लामा कुर्तुबी लिखते हैं उसी दिन एक बिच्छू ने मुझे डस लिया, बिच्छू ने मुझे काट लिया। यानी जिस दिन जिस रात मखलूकात के शर से पनाह मांगना भूल गए उसी रात एक मखलूक का शर उन्हें लायक हो गया। तो हम जब ये अज़कार पढ़ते हैं ना, अल्लाहु अकबर, कितने कितने शर से हम बच जाते हैं, कितनी मखलूकात के शुरूर से ये अज़कार हमारी हिफाजत कर दें, ये अल्लाह ताला ही जानता है। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस हुक्म इलाही की तामील में तीन मरतबे सुबह शाम, सुबह तीन मरतबे शाम तीन मरतबे ये जिक्र भी पढ़ा करते थे, रज़ीतु बिल्लाहि रब्बा वबिल इस्लाम दीना वबी मुहम्मदिन नबियन व रसूला। मैं अल्लाह से राजी हो गया रब होने के एतबार से, इस्लाम से राजी हो गया दीन होने के एतबार से, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से राजी हो गया नबी और रसूल होने के एतबार से। तीन तीन मरतबे ये पढ़ा करते थे। और यह ऐसा जिक्र है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ذاق طعم الايمان من رضي بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا। उस शख्स ने ईमान का मजा चख लिया, उस शख्स ने ईमान की मिठास और ईमान की हलावत पा ली जो अल्लाह से राजी हो जाए रब होने के एतबार से, इस्लाम से राजी हो जाए दीन होने के एतबार से, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से राजी हो जाए रसूल होने के एतबार से। देखो एक मरतबे वो जो मशहूर वाकिया है, हजरत उमर तौरात पढ़ने लगे, मूसा अलैहिस्सलाम की किताब तौरात पढ़ने लगे, प्यारे नबी ने देखा कि हजरत उमर तौरात पढ़ रहे हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया। कुरान के नाजिल होने के बाद अब हिदायत सिर्फ कुरान के अंदर है, कुरान के नाजिल होने के बाद तौरात में हिदायत ढूंढना, इंजील में हिदायत ढूंढना यह दुरुस्त नहीं है, मनसूख हो गई वो किताबें। हजरत उमर तौरात पढ़ रहे हैं, प्यारे नबी सामने ही हैं, प्यारे नबी का चेहरा गुस्से से सुर्ख हुआ जा रहा था, हजरत उमर देखे नहीं, वो पढ़ते जा रहे हैं पढ़ते जा रहे हैं। इतने में अबू बकर आ गए, अबू बकर ने प्यारे नबी के चेहरे को देखा और इधर हजरत उमर को देखा, फौरन टोका, कहा कि सकिलत कौम मुकया उमर मा तरा मा बिवजी रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम्हारी मां तुम्हें गुम करे उमर, अल्लाह के नबी के चेहरे को नहीं देख रहे हो, कितने गुस्से में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजरत उमर ने प्यारे नबी का चेहरा देखा, आप गुस्से से सुर्ख हो गए, फौरन घुटनों के बल बैठ गए, घुटनों के बल बैठ गए और कहने लगे, रज़ीतु बिल्लाहि रब्बा व बिल इस्लाम दीना व बि मुहम्मदिन नबियन व रसूला, कि मैं अल्लाह से राजी हूं रब होने के एतबार से, इस्लाम से राजी हूं दीन होने के एतबार से, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से राजी हूं नबी और रसूल होने के एतबार से। जब ये हजरत उमर ने ये दुआ पढ़ी तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुस्सा ठंडा हुआ। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, कुरान के नाजिल होने के बाद मेरे आने के बाद तौरात पढ़ते हो, तौरात की क्या बात करते हो, अगर आज वो नबी जिन पे आसमान से तौरात उतारी गई थी मूसा अलैहिस्सलाम भी अगर होते उन्हें भी अपनी तौरात को छोड़ के मेरी शरीयत की पैरवी करनी पड़ती। लौकाना मूसा हयन मा वसियाहु इल्ला तिबाई, अगर आज मूसा अलैहिस्सलाम जिंदा होते तो मेरी पैरवी के सिवा उन्हें कोई चारा ना होता। तो देखो हजरत उमर ने प्यारे नबी के गुस्से को ठंडा करने के लिए ये जिक्र पढ़ा, रज़ीतु बिल्लाहि रब्बा व बिल इस्लाम दीना व बि मुहम्मदिन नबियन व रसूला, जो हर सुबह और हर शाम हम सबको तीन तीन मरतबे पढ़ना चाहिए। सैयदुल इस्तिग़फ़ार अल्लाहु अकबर, ये जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म था, फसब्बिह बिहम्दि रब्बिक क़ब्ल तुलूइ शम्स व क़ब्ल अल-ग़ुरूब, सूरज निकलने से पहले सूरज डूबने से पहले अल्लाह की तस्बीह उसके हम्द कीजिए। तो इस हुक्म की तामील में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अज़कार पढ़ा करते थे उसमें एक सैयदुल इस्तिग़फ़ार भी, अल्लाहुम्मा अंत रब्बी ला इलाहा इल्ला अंत खलक़तनी व अना अब्दुक व अना अला अहदिका व वादिका मस्तता'त अऊज़ु बिका मिन शर्रि मा सना'त أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت। प्यारे नबी ने फरमाया,
जो सुबह में एक मरतबी यह जिक्र पढ़ ले शाम तक मर जाए तो जन्नती है, और जो शाम को यह जिक्र पढ़ ले सुबह तक मर जाए तो जन्नती है। कितनी बड़ी बात है, इकरार है इसमें। बंदा एतराफ करता है, अल्लाह तेरी नेमतों का मुझे इकरार है, तेरे इनामात का मुझे इकरार है, और यह भी मैं एतराफ करता हूं तेरी नेमतों को पाकर जैसी शुक्रगुजारी करनी चाहिए वैसी शुक्रगुजारी मुझसे नहीं हो रही है, मैं तेरा नाशुकरा बंदा हूं, गुनहगार बंदा हूं, बस मेरी जितनी ताकत है उतनी मैं तेरे दीन पे अमल कर रहा हूं, मेरे गुनाहों को माफ कर दे, मेरे गुनाहों को बख्श दे। बड़ी प्यारी दुआ, इसका अहतमाम होना चाहिए। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक अजीम जिक्र ये भी पढ़ते थे इस हुक्म इलाही की तामील में, ये जो हमने कहा फजर से पहले, सूरज निकलने से पहले, सूरज डूबने से पहले, इन औकात में प्यारे नबी इसका एहतमाम करते थे। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल आफियत फिद दुनिया वल आखिरा, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल अफ्व वल आफियत फी दीनी व दुनियाया व अहली व माली। ए अल्लाह मुझे दुनिया और आखिरत में आफियत चाहिए, दुनिया में भी अमन से रख, आखिरत में भी अमन से रख। अल्लाह मैं तुझसे आफियत का सवाल करता हूं, अमनो आफियत का सवाल करता हूं, मुझे आफियत दे दे मेरे दीन के सिलसिले में, मेरी दुनिया के सिलसिले में, मेरे अहलोयाल के सिलसिले में, मेरे माल के सिलसिले में, सब महफूज रहे, मेरा दीन महफूज रहे, मेरे दीन पे कोई खतरा ना आए, मेरी दुनिया महफूज रहे, मेरी दुनिया पे कोई खतरा ना आए, मेरे बीवी बच्चे महफूज रहे, मेरे बीवी बच्चों पे कोई खतरा ना आए, मेरा माल महफूज रहे, मेरे माल पे कोई खतरा ना आए। क्या प्यारी दुआ है, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल आफियत फिद दुनिया वल आखिरा, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल अफ्व वल आफियत फी दीनी व दुनियाया व अहली व माली। और उसके बाद कहते थे अल्लाहुम्मा स्तुर औराती, अल्लाह मेरी कमजोरियों पे पर्दा डाल दे। हर इंसान बशर है, हर इंसान के अंदर कहीं ना कहीं कोई कमजोरी होती है। अल्लाह मुझे मेरी कमजोरियों पे पर्दा डाल दे, मुझे रुस्वा ना कर, मुझे जलील ना कर। अल्लाहुम्मा स्तुर औराती, मेरी कमजोरियों पे पर्दा डाल दे। वामिन रवाती, और ऐ अल्लाह मेरे खौफ के जितने मामलात हैं सबको पुरअमन कर दे। इंसान को मुख्तलिफ तरह के खौफ लाइक होते हैं, किसी को बीमारियों का खौफ, किसी को बिजनेस में नुकसान का खौफ, किसी को दुश्मन का खौफ, बहुत सारे खौफ होते हैं। आमिन रवाती, अल्लाह मेरे खौफ के जितने मामलात हैं हर तरफ से मुझे महफूज कर दे, पुरअमन कर दे। फिर कहते अल्लाहुम्मा हफ़ज़नी मिन बैन यदैया व मिन खल्फी व अन यमीनी व अन शमाली व मिन फौकी व औज़ु बिअज़मतिका नुक़्तला मिन तहती, अल्लाह मेरी हिफाजत कर आगे से, पीछे से, दाएं से, बाएं से, ऊपर से, नीचे से, हर तरफ से मेरी हिफाजत फरमा। कितनी प्यारी दुआ है। आप जब फ्लाइट के सफर में जाते हैं ऐसी सब दुआओं का आप तस्वुर कीजिए, इनके मानी और मफाहिम को समझ कर पढ़िए। मुसाफिर जब फ्लाइट में होता है, अंदेशों में गिरफ्तार होता है, जमीन की सवारियों पे जिस इत्मीनान से मुसाफिर बैठते हैं फ्लाइट में उस इत्मीनान से नहीं बैठते। ऐसी दुआएं जब इंसान पढ़ता है, अल्लाह मेरी हिफाजत कर ऊपर से भी, नीचे से भी, दाएं से भी, बाएं से भी, आगे से भी, पीछे से भी, उसे एक ईमान, एक एतबार और अल्लाह पे एक एतिकाद दिल में आ जाता है कि गोया हम अल्लाह की हिफाजत में आगे बढ़ रहे हैं। तो हजरत कहना यह है कि ये जो अवकात हैं ये खास जिक्र के अवकात हैं, इन अवकात में प्यारे नबी जिन अजकार कहते हैं, ये तो मैंने चंद नमूने के तौर पे चंद अजकार आपके सामने पेश किए हैं, तकरीबन 20 या 20 से ज्यादा अजकार हैं जो आप सलसम पढ़ा करते थे। हमें चाहिए कि इसका एहतमाम करें, ये साल भर का मशगला, साल के 360 दिन भी ये जिक्र होना चाहिए, कभी छूटना नहीं चाहिए। ये सबसे बड़ी हिफाजत है, सबसे बड़ी सिक्योरिटी है। हम लोग क्या करते हैं, इंश्योरेंस बनाते हैं। क्या है हेल्थ इंश्योरेंस? किस लिए भाई? बीमारी आ जाएगी, हाँ बीमारी आ जाएगी और वैसे वैसे अखराजात आ जाएंगे। हाँ ये दुआएं सबसे बड़ी हिफाजत हैं, सबसे बड़ी हिफाजत। जो इन दुआओं की पाबंदी कर ले उसे किसी इंश्योरेंस की जरूरत नहीं, ना हेल्थ इंश्योरेंस की, ना लाइफ इंश्योरेंस की, वो तो हमेशा अल्लाह के हिफ्ज़ो अमान में होता है। रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह ताला
कहने वाले को, सुनने वालों को इन अज़कार का जिंदगी में हर कदम खुसूसी एहतमाम करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।